असलकम व मैं अभी केरला का एक मस्जिद में जो मस्जिद का नाम था हिलाल मस्जिद और पचालोम चिट्टूर रोड में था लेकिन वो मस्जिद में इसे प्रोसेस चालू किया है कि लड़का और लड़की स्कूल में पढ़ाई करते हैं स्कूल में जाकर तो जनरल का लाइन वो पढ़ाई करते हैं लेकिन ये सुविधा नहीं है जो यहाँ में थी यहाँ में ऐसे एक प्रोसेस चल रहा है सैटरडे और संडे हफ्ता में दो दिन यहाँ में पढ़ाई करते हैं लेकिन ऐसा माहौल बन गया ऐसा माहौल बन गया जो लड़का और लड़की सही करके कुरान शरीफ और पढ़ाया करते हैं और सो मसला मसाइल जो है वो भी यहाँ में इधर में सिखाते हैं और कुरान शरीफ का तर्जमा भी सिखाता है और मसन दुआ कुरान शरीफ सही के पढ़ना सुरा कर सही के पढ़ना और अखलाक और फर्ज सुन्नत यानी नफल भी यहाँ में सिखाता है नमाज कैसे पढ़ना है वो भी सिखाता है और क्या करता है इसमें फास्ट क्लास से लेकर वो तक तो यहाँ में चल रहा है मंथली थोड़ा पैसा लेकर वो सिखाता है लेकिन हमारे आसाम में बिहार में बंगाल में और दूसरा कोई मुल्क में शहर में ऐसा सुविधा नहीं है जो बच्चा लोग पढ़ाई करते हैं वो स्कूल में था वो स्कूल में ही था लेकिन अरबी भाषा और अरबी अरबी ग्रामर भी नहीं जानते हैं और कानून भी नहीं जानते हैं सही करके नमाज पढ़ा नहीं जानते हैं आदब नहीं जानते हैं और बिल्कुल यहाँ में दूसरा एक महल है तो ऐसा सुविधा सब गांव में करना चाहिए सब मुल्क में करना चाहिए सब डिस्ट्रिक्ट में और सब शहर में ऐसा सुविधा करना चाहिए जो यहाँ में था तो मैं यह चाहता हूँ कि सब मुल्क में ऐसा सुविधा होना चाहिए अल्लाह चाहे तो सब लोग कोशिश करिए इंशाल्लाह हो जाएगा हमारा बच्चा और बच्ची वो सब आदब नियम कानून मालूम होगा आपका जनाजा भी मालूम होगा ऐसे लोग हैं जो इंजीनियर पास किया था यानी बी एच सी पास किया था ए एल एल बी पास किया था लेकिन वो जनाजा नहीं जानते हैं नमाज का कानून नहीं जानते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए अगर हफ्ता में दो दिन हम लोग मदरसा में पढ़ाई करता हो वो सब जानकारी होगा इन तो ऐसा माहौल ऐसा सुविधा वह गांव में होना चाहिए इन सब लोग कोशिश कीजिए